नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ खर्राटे आपको किस वजह से आते हैं, उसका रीज़न क्या है। सबसे पहली चीज़, शराब का ज़्यादा पीना, मतलब अल्कोहल ज़्यादा कंज्यूम करना। दूसरी चीज़, आप सिगरेट अगर ज़्यादा पीते हैं तो भी आपको खर्राटे की समस्या हो सकती है। तीसरी चीज़, आपकी नींद का प्रॉपर ना होना, पूरा ना होना। चौथी चीज़, आपका ज़्यादा स्ट्रेस लेना। जो लोग ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं उनको भी खर्राटे की समस्या रहती है। पांचवी चीज, आपकी यदि सांस में तकलीफ है, आपको एलर्जी की प्रॉब्लम है, तभी भी आपको खर्राटे आते हैं। तो आप इन सब चीज़ों का बचाव कर सकते हैं। तो अपना ध्यान रखिए, इन सब चीज़ों को मेंटेन रखिए। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।